हाय फ्रेंड्स, ये सैमसंग का 22 इंच एलईडी टीवी है और इसका मॉडल नंबर है UA22AS4003। तो चलिए इसे ऑन करते हैं और देखते हैं क्या फॉल्ट है। पावर एलईडी कंटिन्यूस ब्लिंकिंग है और इसमें पिक्चर और साउंड दोनों नहीं आ रहा है, सेट ऑन ही नहीं हो रहा है। अब ओपन करते हैं। अब भी इसे ऑन करके देखते हैं। जबकि पावर एलईडी आ रहा है तो हम सीधा अभी एसएमपीएस वोल्टेजेस देखते हैं। मेन अभी पावर फिल्टर पे 300 वोल्ट आ रहे हैं कि नहीं वो अभी पहले चेक कर लेते। ये देखिए 315 पावर फिल्टर वोल्टेज ओके आ रहा है। अब एसएमपीएस में 5 वोल्ट प्रॉपर बन रहा है कि नहीं वो चेक करते हैं। ये देखिए 5 वोल्ट सही तरीके से नहीं बन पा रहा है, 1-2 वोल्ट तक दिखा रहा है, उसमें भी ब्लिंक है। मीटर का थोड़ा लो रेंज में डाल रहा हूँ। अब देखिए अब सही तरीके से दिख रहा है। 2.5 से 0.5 वोल्ट ब्लिंक है। ये देखिए मदरबोर्ड में जाने वाला जो 5 वोल्ट है वही प्रॉपर नहीं आ रहा है। अब एसएमपीएस ट्रांसफार्मर के प्राइमरी वाइंडिंग से जो एसटीआर के लिए वीसीसी निकलता है वो चेक करते हैं। नेगेटिव प्रोब में मेन फिल्टर के नेगेटिव पॉइंट पे लगा रहा हूँ। ये देखिए ये वोल्टेज भी प्रॉपर नहीं आ रहा है, करीबन यहाँ 18 से 20 वोल्ट आना चाहिए। इसी कारण अपना 5 वोल्ट सही नहीं बन रहा है। तो अब हम 2.2 वोल्ट का एसएमडी रजिस्टर और एक रेक्टिफायर डायोड रिप्लेस करते हैं।
ये देखिए ये रेक्टिफायर डायोड है। ये 2.2 वोल्ट का SMD रजिस्टर है, जो कि इसका वैल्यू थोड़ा बड़ा हुआ मुझे मिला, वह हाई रेजिस्टेंस हो गया है। ये 2.2 ohms SMD रजिस्टर और ये रेक्टिफायर डायोड, या अपना नॉर्मल कौन सा भी आप रेक्टिफायर डायोड यूज़ कर सकते हैं। यहाँ साइड में भी थोड़ा ड्राई शोल्डर है, वो भी कर लेता हूँ। फिर से हम अपने वोल्टेजेस चेक कर लेते हैं। फर्स्ट हम STR-VCC से चेक करेंगे।
नेगेटिव प्रोब में मेन फिल्टर के नेगेटिव पॉइंट पे लगा रहा हूँ और पॉजिटिव रेक्टिफाइड डायोड के कैथोड एंड पे। ये देखिए प्रॉपर 20 वोल्ट आ गया है। अब 5 वोल्ट चेक कर लेते हैं। 5 वोल्ट तो प्रॉपर आना ही है। ये देखिए 5 वोल्ट प्रॉपर आ गया है। अभी पावर कॉर्ड लगाते हैं और ऑन करते हैं। अब सेट हमारा प्रॉपर ऑन हो गया है और जो फास्ट ब्लिंकिंग था वो फॉल्ट सॉल्व हो गया है। देखिए स्क्रीन भी सही आ रहा है। अब हमारा सेट पूरा रेडी हो गया है। अब हम इसे ऑन करते हैं। थैंक यू दोस्तों, ये मेरा वीडियो देखने के लिए। ऐसे ही एनकरेज करते रहिए और लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.